तो आज हम बनाने जा रहे हैं टाइप्स ऑफ स्नीजिंग। तो चलिए देखते हैं, और ये आपके लिए है, और अगर आप ऐसा करते हो तो प्लीज मत कीजिए, इससे कोरोना बहुत फैलेगा। आप हाथ रख कर छींकिए प्लीज, और हैंड सैनिटाइजर जरूर कीजिए। चलिए देखते हैं। ये स्कूल कब खोलेंगे पता नहीं। ये स्कूल ना कोई गाना सुनाओ। हाँ सुनाओ। Game over. ला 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 छू। अच्छा सुनाओ ना। ला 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 छू। यार मत करो ना ऐसे। अच्छा अब हम एक सुन रहे तुम्हारा गाना, बताने ठीक वाला गाना, ठीक वाला गाना गाए हो क्या? आजकल मुझे बहुत छींकें आ रही है, पता नहीं क्यों। हाँ तो मैं तो फ्लू है ना, वो भी सर्दियों में तो हो ही जाता है फ्लू। पापा यूं कर लेना, यूं कर लेना, यूं। क्या हुआ? छींका ही नहीं। अरे बेटा पानी तो ला दो। किसने देखा तो नहीं? एक मिनट, क्या हुआ? कुछ चोर है क्या? क्या हुआ? बात तो बता। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए। बाय बाय।